नमस्कार मित्रों, जय माता दी। यह वीडियो आप सभी के लिए बहुत ही ज़्यादा खास होगा। इस समय आप सभी को बताने वाले हैं धन संपत्ति की वृद्धि होगी। बहुत सारे लाभ आप सभी के पूरे होंगे। जो भी काम आपने सोचा है वह काम इस समय आप सभी के पूरे होंगे। कैसे कैसे लाभ मिलेंगे, क्या करना होगा, किस प्रकार से खुशियाँ आएंगी, इस समय धन संपत्ति की वृद्धि कैसे होगी, आज सारी बातें इस समय आप सबको बताएंगे। सबसे पहले आपको बताने वाले हैं कौन कौन से फ़ायदे होंगे, आप सभी को इस समय कैसे लाभ मिलेंगे, कौन सा आपको काम करना चाहिए और कौन सा आपको काम नहीं करना चाहिए। कौन लोगों के साथ आप सभी की लड़ाई झगड़े होने वाले हैं। इस समय अपने ही लोगों से आप सबको नुकसान साबित होगा, लेकिन कैसे आप बचेंगे, क्या करना होगा, आप सभी के घर में खुशियाँ कैसे आएगी, आज से आप सभी को बहुत सारे कामयाबी कैसे मिलेंगे, लोगों से जो अनबन हुआ है वह अनबन दूर कैसे होंगी। पड़ोसी आपका साथ नहीं दे रहा है, लेकिन उस पड़ोसी से आप सभी कैसे रहेंगे। एक साथ आप सभी को कई सारी बातें आप सभी इस वीडियो में जानेंगे, सोचेंगे, समझेंगे। वीडियो को पूरा ज़रूर देखें। उससे पहले चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब करें और इस वीडियो को एक लाइक ज़रूर करें। इस समय आप सभी के लिए जीवन में बड़े बदलाव होंगे, धन संपदा की वृद्धि होगी, जीवन अच्छा सुखमय बना रहेगा, लेकिन आपके लिए रोमांटिक लाइफ और प्यार बढ़ेगा। कार्यस्थल पर सावधानियां रखने की ज़रूरत है। नई जिम्मेदारियां इस वीक, आर्थिक ज़्यादा चुनौतियों को नई, आपका स्वास्थ्य अच्छा होंगे, जीवन में बड़े बदलाव होने लगेंगे। इस समय आप सभी लव लाइफ में किसी खास व्यक्तियों की एंट्री होगी। नई रोमांटिक एनर्जी की शुरुआत करने से, रिलेशनशिप संबंधित किसी भी आपसी समझ लेने से तालमेल आप सभी का बेहतर होगा। साथ ही साथ बातचीत करने से, सुखमय समस्याएं समाधान निकलाने से कोशिश अच्छा होगा। इस समय ईमानदार रहेंगे आप सभी, साथी संग रिश्ता मजबूत होने का प्रयास है। पार्टनर्स को रोमांटिक डेट पर ले जाने का भी प्लानिंग करेंगे। बहुत सारे लाभ भी इस समय आप सभी को पूरी होंगे। जॉब चेंज करने के लिए नए अवसर मिलेंगे। इंटरव्यू से बिना किसी विघ्न बाधा सफलता आपकी हासिल होगी। इस समय शुरुआत से ही नया प्रोजेक्ट लॉन्च होने वाला है। आप सभी के लिए कुछ नए काम, यात्रा के सिलसिले में आज जा सकते हैं। इस समय आप सभी के लिए अच्छा चैलेंज काम, सफलता मिल सकते हैं। इस समय बैलेंस काम, आप सभी अच्छा वातावरण हो सकता है। इसके अलावा बिजनेस में नए व्यापार करने की शुरुआत भी कर सकते हैं। यह समय आर्थिक मामले बेहतर लाभकारी होगा। आय के साथ साथ शेयर इन्वेस्टमेंट करने का नया फाइनेंशियल प्लानिंग बना सकते हैं और लॉन्ग टर्म इन्वेस्टमेंट पर आप सभी को फोकस करना होगा। लोन या उधार लिया है तो धन वापस करने का शुभ समय है। हालांकि धन से जुड़े हुए फैसले कभी होशियारी से ही लेना होगा, कोई भी ऐसी गलती नहीं करना है। साथ ही साथ इस समय आप सभी का स्वास्थ्य का ध्यान देने में दिक्कतें नहीं रहेगी। इस समय लंबे समय से चली आ रही कोई भी समस्या, बीमारी से छुटकारा मिलेगा। रेगुलर एक्सरसाइज करें, आपका एनर्जी लेवल बेहतर होगा। कुछ लोगों में गले की खराश की समस्याएं रहेगी। इस समय अल्कोहल और तंबाकू के सेवन से बचना होगा। हाई स्पीड गाड़ी चलाने से ट्रैफिक के नियमों का पालन करना होगा। कहते हैं यह समय इन सब चीज़ों का ध्यान देना होगा। आज आपको बताने वाले हैं, आज का दिन पारिवारिक के लिए समय भरा रहेगा। आप पारिवारिक में किसी सदस्य स्वास्थ्य को लेकर के चिंतित रहेंगे। कार्य क्षेत्र में आपके लिए कुछ गलती होने वाले हैं। आपको कुछ काम के चीज़ें गलती से नहीं निकलेगी। किसी बहकावे में आकर के कुछ विदेश निवेश संबंधित कुछ नुकसान होने की आकांक्षाएं बन रही है। कोई भी लंबे समय से आपसे मुलाकातें करने आ सकते हैं। आप पुराने गिले शिकवे को, बात को लेकर के इस समय परेशान रहेंगे। सबसे बड़ी कामयाबी इस समय आप सभी को मिलने वाले हैं। धन संपत्ति की भी वृद्धि होने वाले हैं। आज आप सभी के लिए बहुत ही अच्छा रोमांटिक पल आप सभी के साथ देने वाले हैं। कहते हैं समय आप सभी के साथ साथ चलने वाला है। आपको बताने वाले हैं व्यापार करने वाले लोगों के लिए बहुत ज़्यादा कामयाबी मिलने के योग हैं। अच्छी वृद्धि साथ देने वाले हैं।
अच्छे से आप सभी को लाभ मिलने वाले हैं। इस समय रोज़मर्रा सम्मान कारोबार लोगों के लिए दिन काफ़ी व्यस्त रहेंगे। आज आप अपने जीवन के लोगों के लिए बधाई का भी, काम का भी, दूसरों की सेवा के लिए भी आज का दिन अच्छा होगा। अगर आपको ऐसा मौका मिले तो उससे पीछे नहीं हटना है। आप समय स्वास्थ्य के लिए प्रति विशेष रूप से काम सावधान रहना है। इस समय आप सभी के लिए दिन अच्छा साथ ही साथ देने वाला है। नौकरी पेशा लोगों के लिए दिन अच्छा। अंत में आपको अपने कार्य क्षेत्र में कुछ नए कार्य सौंपा जा सकता है, जिन्होंने ना चाहते हुए भी आपको पूरा काम कर सकते हैं। स्वास्थ्य की बात करें तो इस समय सेहत का विशेष ध्यान रखना पड़ेगा। विटामिन की कमी के कारण आपको काफ़ी कमजोरी हो सकते हैं, अच्छा महसूस हो सकते हैं। इसलिए अगर आप मौसमी फल सब्जियां खाएं और आपकी सेहत जल्दी बेहतर होने वाला है। इस समय व्यापार करने वाले लोगों के लिए, व्यवसाय के लिए दिन अच्छा साबित होगा। अच्छे से आप सबको कामयाबी मिलेंगी। व्यापार करने वाले लोगों के लिए, व्यवसाय के लिए दिन अच्छा खासा होने से रोज़मर्रा के सम्मान में, कारोबार में वृद्धि होगी। काफ़ी व्यवस्था भी रखेंगे। अपने जीवन बड़े लोग बधाई देने का भी काम करने वाले हैं। दूसरों की बातों के लिए सेवा, दिन अच्छा बेहतर, इसलिए आप सभी को ऐसा मौका मिलेगा। इस समय आप सभी के लिए पीछे नहीं हटना है। आपका स्वास्थ्य के प्रति विशेष रूप से इस समय आप सभी को ध्यान देना है। काफ़ी सारे लाभ भी एक साथ आप सबको मिलने वाला है। इस समय जीवन साथी का ध्यान रखें। अगर उन्हें थोड़ी सी परेशानी है तो आप अच्छे से फ़ायदे मिलेंगे। इस समय आप सभी जुड़े हुए जातकों के लिए कुछ परेशानी होगी, लेकिन आपको इतना समझ लीजिए कि आप सभी के इसके अलावे आपका दिन काफ़ी व्यवस्था वाला रहेगा, व्यस्त रहने वाला रहेगा। आपको यह बताने वाले हैं, कैरियर के मामलों में इस समय आप सबको ढिलाई से बचें। मनोबल आप सभी का ऊंचा रहेगा, लेकिन अच्छा संबंध, अच्छी उपलब्धियां, काम बढ़ावा भाग्य साथ लक्ष्य को साधेंगे। सूची बना करके तैयार रहने से महत्वपूर्ण योजनाओं को अमल लाने वाले हैं। वाणिज्य व्यापार में वृद्धि होने वाले हैं। प्रभावशाली अच्छा परिणाम, निसंकोच आत्मविश्वास बल पाएंगे। परिस्थितियाँ सकारात्मक होगी और अपने विषयों के लिए, परिवेश शिक्षा के लिए अच्छा बेहतर बड़ी सफलता मिलेगी। इस समय आप सभी को अच्छा फोकस बनाए रखना पड़ेगा। शुभ सूचनाओं का आदान प्रदान, अच्छा मुक्त शुभता काम, आप सभी के लिए अच्छा विश्वास बड़े रहेंगे। धन लाभ होगा। इस समय अच्छी गतिविधियों को संवारेंगे। परिवेश प्रयास, अच्छे अवसर, विभिन्न क्षेत्र, बेहतर प्रदर्शन, अच्छा परिवेशता बनाए रखने से कार्य क्षेत्र में अच्छी लंबी दूरी यात्रा के भी करने वाले हैं। सभी क्षेत्र में उल्लेखनीय परिणाम बनने वाले हैं। अच्छे सक्षमों का विश्वास बढ़ने वाला है। शुभ सूचना लक्ष्य पर फोकस रखने वाले हैं। अच्छी चर्चा शामिल करने वाले हैं। आर्थिक विषय में रुचि लेंगे। बेहतर से बेहतर काम को आप सभी करेंगे। इस समय रिश्ते में खुशियां का ध्यान रखना पड़ेगा और परिजनों के लिए संग अच्छा पल बीतने वाले हैं। अच्छे भाव बनने वाले हैं। प्रेम संबंधों में प्रभावशाली, सभी मेल जोल बढ़ने वाले हैं। आवश्यक काम निर्णय जल्दी पूरा होगा। अच्छे से आप सभी को लाभ मिलेंगे। व्यक्तिगत गतिविधियों को रुचि रहेगी। भावनात्मक बनी रहेगी। स्वास्थ्य मनोबल ऊंचा रहेगा। उत्साह बनाए रखेंगे। मनोबल ऊंचा रहेगा। स्वास्थ्य एकदम से ध्यान देने वाला है। अच्छे अवसर आप सभी का साथ देने वाला है। 8 और 9 आप सभी का शुभ अंक रहेगा। इस समय शिव परिवार की पूजा वंदना करें। ओम सौ सवाय नमः का जाप करें। धार्मिक अनुष्ठान से जुड़े हुए काम करें। आप सभी के सारे कष्ट दूर हो जाएंगे। बहुत बड़ी कृपा भी आप सभी को बनेगी। इस समय कहते हैं आप सभी के लिए अच्छे काम आप सभी को मिलेंगे। जीवन जातकों के लिए इस समय विशेष काम अवसर बनेंगे। ग्रहों का गोचर कई तरीके से शुभ का योग बन रहे हैं। अच्छा निर्णय का समय समय पर होता है, जिसके लिए अच्छा अवसर मिलने वाला है। आपने उस समय काम गोचर शुभ काम योजना बनने वाले हैं। ऐसे ही कुछ योजनाएं बनाने से आप सभी के लिए शुभ समय काम वैभव प्रदान करने से अच्छा होंगे। कहीं सूर्यदेव का विशेष ध्यान, इस समय अच्छे से लाभ मिलने की योग है। अच्छा से काम आप सभी का पूरा होगा, जिसके चलते आप सभी के लिए अच्छी बड़ी सफलताएं भी इस समय आप सबको पूरी होंगे। इस समय आपके जीवन जातकों के लिए तमाम तरह की खुशियां आ सकती हैं। इस समय कौन कौन से काम आप सभी के पूरे होंगे। बड़ी सफलताएं और बड़े लाभ एक साथ आप सभी के पूरे होंगे। आपको बताने वाले हैं आर्थिक स्थिति बेहतर होगी।
इस समय आप सभी लंबे समय से काम आप सभी के पूरे होंगे, चिंता समाप्त होंगी, मानसिक शांति व्यवस्था बनाए रखने से और ठोस महत्वपूर्ण निर्णय लेने से आप सफल होंगे। साथ ही साथ इस समय आपकी ग्रह स्थिति में कुछ प्रतिकूल रहने से सब कुछ ठीक होने के बावजूद भी मन भी कुछ नकारात्मक विचार भी कर सकते हैं। सारे काम काज भी एक साथ आप सभी के पूरे होंगे। अच्छा मामला बिना सोचे समझे भरोसे नहीं करना है, पहले उचित संबंधित खोजबीन